आज वैश्विक महामारी से हम सब आहत हैं, पर इस विषम परिस्थिति से दिन रात संघर्ष कर इससे उभारने वालों के लिए कुछ पंक्तियां मेरी तरफ से। सफलता की कसौटी। सफलता की कसौटी पर आज हमें समय ने परखा है। तोड़कर विफलताओं का पहाड़ आज हम पर कहर बरसाया है। हम पीछे हट सकते हैं इस अग्नि परीक्षा से। मनुज हैं हम सबसे उत्तम, शायद ये बताने का समय आया है। ख्वाबों को तो देखते रहते हैं हम, पर हकीकत आजमाने का समय आया है। क्या कर सकते हैं हम चुनौतियां पूरी, समय हमसे यह कहने आया है। क्या धीर वीर बलवान हैं हम, ये प्रश्न चिन्ह हम पर लगाने आया है। इतिहास के पन्नों की कहानियां शायद आज दोहराने का समय आया है। मनुज धरा पर सबसे उत्तम है। आज परिस्थिति ये बात सिद्ध करवाने आया है। हीरे का परख घिस घिस कर ही होता है, इसे हमें बताने आया है। धन्यवाद। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आती हैं तो इसे लाइक करें, और नहीं पसंद आती तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं।